जीवन में खुशियाँ इतनी आसानी से नहीं मिलती। ये है मेरा, आप देख रहे हैं, मोगरे का पौधा जो कि काफ़ी बड़ा हो गया था और इतनी लेंथ होने के बावजूद इसमें कोई भी फूल नहीं निकल रहा था। मैं काफ़ी परेशान थी इसको देखकर। तो फिर मैंने इसकी प्रूनिंग की। प्रूनिंग करने के बाद आज जो रिज़ल्ट मैं देख रही हूँ वो आप देख रहे हैं कि इसकी हर डाली पर फूल है। तो दोस्तों, जीवन में खुशियाँ हर थोड़े थोड़े दिनों बाद आ ही जाती हैं, तो हारना नहीं है ज़िंदगी से। हर लाइफ को प्रूनिंग की ज़रूरत पड़ती है। थैंक यू।